Hello everyone. So last time we finished with the chapter Human Health and Disease. So we have already finished three topics. Now we are moving on to the fourth topic, that is organism and population. Okay, this is related to environmental part of biology. Now in this chapter, starting May, they have asked you ki what is an ecosystem. Okay, so what do you mean by ecosystem? Ecosystem is nothing but pura tumhara living and non-living. That is, the biotic is the living and the non-living is the abiotic. ये दोनों चीज़ें जब एक साथ आती है तो उनका जो पूरा स्टडी है उससे जो पूरा एनवायरनमेंट बनता है दैट्स is nothing but the ecosystem. So your ecosystem is your surrounding which has the living and the non-living things. ठीक है, this you have studied in your school. Now ecosystem में ही ये तुम्हारा सारा organisms जो भी है उनके बारे में कुछ general points and related to population dynamics, what are the different aspects we are going to study in this chapter. इसलिए chapter का नाम है organisms and population. So इससे related जितने भी different terms है एंड डिफरेंट एस्पेक्ट्स है वो सारे हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं. नाउ टॉकिंग अबाउट दिस चैप्टर, तो इवन इफ दिस चैप्टर सीम्स टू बी वेरी सिंपल एज इट इज़ एनवायरमेंटल बायोलॉजी, बट इसमें अंडरस्टैंडिंग के लिए क्वाइट सिंपल रहता है, बट फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू यू हैव टू बी वेरी पर्टिकुलर वाइल आंसरिंग द क्वेश्चंस, अदरवाइज यू कैन लूज मार्क्स जस्ट बिकॉज ऑफ अ फ्यू सिली मिस्टेक्स. सो बी वेरी वेरी केयरफुल वाइल आंसरिंग द क्वेश्चंस टू सच चैप्टर्स. ऐसे तीन चैप्टर्स हैं तुम्हारे, ये चैप्टर नंबर 13, 14 एंड 15 विच आर ऑल रिलेटेड टू एनवायरमेंटल बायोलॉजी. तो ओके, सो वी विल कंटिन्यू नाउ. So please try and understand the importance of this chapter, that even if they are small and they seem to be simple in understanding, they have few terminologies and few concepts which are to be understood in a better way and the answers are to be attempted in a proper way for scoring in the exams. Now talking about इसी सेक्शन से कि इकोसिस्टम क्या है, ये तो समझ में आ गया. What are the abiotic and the biotic components of an ecosystem? Abiotic are the non-living things and biotic are the living things. Abiotic में सब कुछ आएगा surrounding का, like physical things like light, temperature, sound, chemical things, all the organic and inorganic chemicals. Okay, then what about the biotic things? Biotic living में plants, animals, microbes, everything will be included. So the world around us is very amazing. उसमें बहुत सारी diversity होती है, that is variety. Nothing is same. Everything is different from each other. Even if we talk about the plants, there are different varieties, n number of species of plants. Even if we talk about a simple mango tree, usme bhi lot of diversity hai. The mangoes coming from Ratnagiri, the mangoes coming from other parts of Maharashtra, or mangoes coming from Gujarat, they are different. So ye variety hai, diversity hai. Aisa ye to ek example ho gaya. ये डाइवर्सिटी हर एक लिविंग क्रीचर में है एंड नॉट ओनली इन द लिविंग, यू कैन टॉक अबाउट द नॉन लिविंग ऑल्सो. कंट्री के अगर इंडिया की बात करें तो फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ एंड फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट देर इज़ लॉट ऑफ डाइवर्सिटी इवन इन द क्लाइमेट, द टेम्परेचर, द रेनफॉल. ओके, सो देर इज़ लॉट ऑफ वराइटी इन एवरी फॉर्म. सो देर इज़ कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ रिलेशंस, मतलब हर एक चीज़ काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, नथिंग इज सिंपल. वी ट्राई टू सिंप्लीफाई इट फॉर आवर अंडरस्टैंडिंग. तो टू अंडरस्टैंड दिस हम लोग ने इसको क्या किया है, वी हैव लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस, मतलब हम लोग ने उसको प्रॉपरली सिस्टमेटिकली उसके ऑर्गेनाइजेशन को समझने की कोशिश की है. इन द लिविंग वर्ल्ड हाउ डू वी ऑर्गेनाइज इट एज मॉलिक्यूलर लेवल से लेके फिर ऑर्गन टिश्यू ऑर्गन लेवल तक. तो उन्होंने एग्जाम्पल दिया है कि यू स्टडी द माइक्रो एंड द मैक्रो मॉलिक्यूल्स, फिर उनसे क्या बनता है तो सेल, फिर सेल से बनते हैं टिश्यूज, टिश्यूज से बनते हैं ऑर्गन्स, ऑर्गन से बनता है ऑर्गेनिज्म, जब ऑर्गेनिज्म्स एक साथ आते हैं तो वो बनता है उनका पॉपुलेशन. ओके, फॉर एग्जांपल इफ आई से अबाउट ह्यूमन पॉपुलेशन, तो उसमें सारे ऑर्गेनिज्म्स ह्यूमन्स हैं. तो पॉपुलेशन से बनती है कम्युनिटीज. सो वी आर गोइंग फ्रॉम सिंपल टू कॉम्प्लेक्स लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. सबसे सिंपल था मैक्रो मॉलिक्यूल्स, नाउ वी आर मूविंग ऑन टूवर्ड्स द हायर स्ट्रक्चर्स. तो कम्युनिटीज क्या है, जब डिफरेंट पॉपुलेशन एक साथ रहते हैं तो उसको कम्युनिटी बोलते हैं. तो
ह्यूमन पॉपुलेशन है, एनिमल पॉपुलेशन है, प्लांट पॉपुलेशन, ये सब एक साथ रहते तो एक कम्युनिटी बन जाता है, एक एनवायरनमेंट में वो रहते हैं। उससे भी हायर एक्चुअली पहले बायोम आना चाहिए फिर इकोसिस्टम, लेकिन उल्टा भी हो सकता है। अगर हम स्मॉलर इकोसिस्टम कंसिडर करें फॉरेस्ट लैंड ओनली, तो एक फॉरेस्ट छोटा सा इकोसिस्टम है, तो उसमें डिफरेंट कम्युनिटीज आ जाती है, तो डिफरेंट कम्युनिटीज कमिंग टुगेदर दे फॉर्म इकोसिस्टम। छोटे छोटे इकोसिस्टम से एक बड़ा सा बायोम बन जाएगा। फॉर एग्जाम्पल इफ आई टॉक अबाउट फॉरेस्ट इज अ इकोसिस्टम, माउंटेन इज अ डिफरेंट टाइप ऑफ इकोसिस्टम, ग्रासलैंड इज अ डिफरेंट टाइप ऑफ इकोसिस्टम, लेकिन ये सब एक साथ आते हैं तो एक बड़ा सा लैंड के ऊपर ही अलग अलग वैरायटी है, तो वो एक पूरा लैंड बायोम बन जाएगा। सो आई होप यू गॉट द कंसेप्ट्स कि इकोसिस्टम क्या है, लिविंग नॉन लिविंग एक साथ। तो फॉरेस्ट में लिविंग नॉन लिविंग एक साथ है, माउंटेन इज अ स्मॉल इकोसिस्टम, तो लिविंग नॉन लिविंग उस पर एक साथ है, एनिमल्स, प्लांट्स, सॉइल एक्सेट्रा। तो ये सब डिफरेंट डिफरेंट इकोसिस्टम्स एक साथ आते हैं, तो ये पूरा लैंड का ही डिफरेंट वैरायटी है, तो वो क्या बन जाएगा, लैंड बायोम। क्लियर दिस थिंग? देन नेक्स्ट दैट इज बायोम्स से भी बड़ा और इकोसिस्टम ही बनेगा फिर से। क्यों? तो अगर मैं बात करूँ तो अर्थ इट्सेल्फ इज अ बिग इकोसिस्टम, उसमें दो टाइप जो टाइप के बायोम्स हैं, लैंड बायोम एंड वाटर बायोम। ओके, तो उसके बारे में हम लोग थोड़ा डिटेलिंग आगे देखेंगे, पर ये बेसिक कंसेप्ट आई होप तुमको समझ में आ गया है। देन नेक्स्ट दैट इज दे हैव गिवन कि इन स्कूल यू मस्ट हैव स्टडीड कि इकोलॉजी क्या है। इकोलॉजी ये टर्म इट्स बेसिकली रिलेटेड टू स्टडी ऑफ इंटरेक्शन अमंग द ऑर्गेनिजम्स, ओके, एंड बिटवीन द ऑर्गेनिजम्स एंड देयर अबायोटिक एनवायरनमेंट। तो इन शॉर्ट व्हाट डू यू मीन बाय इकोलॉजी, इकोलॉजी का डेफिनेशन है, इम्पॉर्टेंट है कि ऑर्गेनिजम्स अपने आप में भी तो इंटरेक्ट करते रहते हैं। लाइक इफ आई टेक अ एग्जांपल ऑफ अ टाइगर, द टाइगर इज इंटरेक्टिंग विद अदर टाइगर्स, देयर इज अ कॉम्पिटिशन फॉर फूड एक्सेट्रा, ओके, बट इट इज ऑल्सो इंटरेक्टिंग विद डिफरेंट अदर ऑर्गेनिजम्स ऑल्सो अराउंड इट, ओके, इट इज कॉम्पीटिंग विद द अदर कार्निवोर एनिमल्स एंड इट इज हैविंग प्रेडेटर प्रे रिलेशनशिप किसी के साथ, किसी के साथ जैसे डियर के साथ उसका प्रेडेटर प्रे रिलेशनशिप है, दूसरे टाइगर्स के साथ कॉम्पिटिटर, या दूसरे लायंस या कार्निवोर्स के साथ कॉम्पिटिटर का रिलेशनशिप है। तो अलग अलग इंटरेक्शंस है ना उनके, एंड बिटवीन द ऑर्गेनिज्म एंड देयर फिजिकल एनवायरनमेंट, मतलब नॉन लिविंग थिंग्स के साथ भी लिविंग थिंग्स इंटरेक्ट करते हैं ना, द रेनफॉल, द टेम्परेचर, ओके, एवरीथिंग इट इज गोइंग टू अफेक्ट द लाइफ स्टाइल और द लिविंग ऑफ दैट ऑर्गेनिज्म। तो ये सारा इंटरेक्शन जब हम स्टडी करते हैं, दैट स्टडी इज सेट टू बी इकोलॉजी। ओके, ये टर्म इकोलॉजी पहली बार यूज किया था रीटर करके पर्सन ने, एंड किसने दिया था, तो हेकेल गेव द टर्म या इंट्रोड्यूस द टर्म इकोलॉजी। देन नेक्स्ट दैट इज इकोलॉजिकल ग्रुपिंग ऑफ ऑर्गेनिज्म इज नथिंग बट, मतलब अकॉर्डिंग टू द स्टडी ऑफ इकोलॉजी व्हेन यू ग्रुप द ऑर्गेनिजम्स, हम लोग उसको अगेन एक हायरार्की में ग्रुपिंग करते हैं, मतलब फ्रॉम स्मॉलर टू लार्जर। जैसे अभी हम लोग ने यहाँ पे स्टडी किया थोड़ी देर पहले कि वी टॉक अबाउट ऑर्गेनिजम्स, वी टॉक अबाउट पॉपुलेशंस, वी टॉक अबाउट कम्युनिटीज, वी टॉक अबाउट इकोसिस्टम एंड बायोम्स। तो ये इकोसिस्टम से रिलेटेड सारे कॉम्पोनेंट्स है जो हम स्टडी कर रहे हैं, बट इन अ हायरार्की फ्रॉम स्मॉलर टू लार्जर एस्पेक्ट्स, ओके, और फ्रॉम लार्जर टू स्मॉलर एस्पेक्ट्स वी कैन स्टडी। देन नेक्स्ट टू दैट इज, तो ये इकोलॉजिकल हायरार्की जो है उसमें चार एसेंशियल लेवल्स है विथ इंक्रीजिंग कॉम्प्लेक्सिटी, मतलब जैसे जैसे तुम ऊपर के लेवल पे जाते हो तो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स ज़्यादा है। तो बायोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन या इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके चार कॉम्पोनेंट्स क्या है, पहला है ऑर्गेनिज्म, फिर आता है पॉपुलेशन, फिर तीसरा है कम्युनिटीज और चौथा है बायोम्स। ओके, दीज आर द फोर मेन थिंग्स। नेक्स्ट टू दैट इज अभी इंडिविजुअल यानी कि द ऑर्गेनिज्म इट्सेल्फ, वो तो बेसिक यूनिट है इकोलॉजिकल हायरार्की का, क्योंकि वो एक साथ आते हैं तो ही पॉपुलेशन बनेगा, तो ही फिर कम्युनिटीज बनेंगी एंड ऑल दोज थिंग्स। देन ऑर्गेनिज्म जब एक टाइप के है तो उन और एक ही टाइप के ज्योग्राफिकल एरिया में रहते हैं तो हम उसको क्या बोलेंगे, पॉपुलेशन। फिर डिफरेंट पॉपुलेशंस जो है, मतलब ह्यूमन पॉपुलेशन, ट्री पॉपुलेशन, जैसे मैंने एग्जांपल दिया, वो सब एक साथ आते हैं तो डिफरेंट पॉपुलेशंस ऑफ डिफरेंट स्पीशीज बट लिविंग इन अ पर्टिकुलर एरिया, तो वो एक कम्युनिटी बन जाता है जहाँ पे वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं। देन व्हाट इज़ अ बायोम, तो वो लार्जर एरियाज को इंक्लूड करता है जिसमें डिफरेंट कम्युनिटीज आ जाएंगी। लार्ज रीजन ऑफ टेरेस्ट्रियल रीजन अगर बात करें तो इट इज़ हैविंग, इट इज़ डीलिमिटेड, मतलब हैविंग इट्स ओन लिमिट ऑफ क्लाइमेटिक जोन एंड ऑल। तो लेकिन अगर एक लैंड पे एक लार्ज
काफ़ी दूर तक एक टाइप का ही क्लाइमेट है, लेकिन फिर भी उसमें डिफरेंट टाइप के प्लांट स्पीशीज रहते हैं ना, तो डिफरेंट कम्युनिटीज ऑफ प्लांट्स आर देयर, डिफरेंट कम्युनिटीज ऑफ एनिमल्स आर स्टेइंग. तो व्हेन डिफरेंट कम्युनिटीज आर कमिंग टुगेदर इट फॉर्म्स अ बायोम. ओके, तो यहाँ पे वही बताया है कि लार्ज रीजन जहाँ पे टेरेस्ट्रियल यूनिट इज डीलिमिटेड बाय अ स्पेसिफिक क्लाइमेट हैविंग टेकन मेजर वेजिटेशन जोन प्लांट कम्युनिटीज एंड द एसोसिएटेड फौना, मतलब उस प्लांट डिफरेंट प्लांट से रिलेटेड डिफरेंट एनिमल्स वहाँ पे रह रहे. फौना इज द एनिमल, फ्लोरा इज द प्लांट लाइफ. ओके, तो अगर हम इन बायोम्स की भी बात करें तो उसमें भी वैरायटी है. दे हैव गिवन देर आर सिक्स मेजर ग्रुप्स ऑफ टेरेस्ट्रियल बायोम इटसेल्फ. तो बायोम बेसिकली दो टाइप का होता है, लैंड बायोम एंड वाटर बायोम. लैंड बायोम इज कॉल्ड टेरेस्ट्रियल, उसमें उन्होंने छः डिफरेंट टाइप्स दिए हैं. उसमें वो जो छः डिफरेंट टाइप्स है उसके बारे में मैं शॉर्ट में तुम लोग को थोड़ा सा बताती हूँ कि वॉट आर द सिक्स डिफरेंट टाइप्स. तो उसमें आता है डेजर्ट, देन ग्रास लैंड्स, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट या ट्रॉपिकल फॉरेस्ट एंड टेम्परेट फॉरेस्ट, कॉनिफरेस्ट फॉरेस्ट एंड आर्टिक एंड अल्पाइन टुंड्राज. अभी ये जो मैंने क्लासिफिकेशन बताया है उसी को अगर मैं दूसरी तरीके से बताऊँ तो डेजर्ट तो है ही. ओके, डेजर्ट इज़ अ डिफरेंट टाइप ऑफ लैंड बायोम जहाँ पे वकी से टेम्परेचर इज़ डिफरेंट, देर इज़ मोर हीट, द सॉइल इज़ डिफरेंट, देर इज़ मोर ऑफ सैंड कवरिंग द लैंड. ओके, देन नेक्स्ट टू दैट इज लाइफ फॉर्म्स अलग रहेंगे, वाटर अवेलेबिलिटी डिफरेंट है, डेजर्ट में पानी कम रहता है तो अकॉर्डिंगली एनिमल्स आर अडेप्टेड टू स्टे ओवर देयर. तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स तुमको वहाँ पे ऐसे मिलेंगे जो इस एक्सट्रीम टेम्परेचर में विद लैक ऑफ वाटर रह सकते हैं. वहाँ का वेजिटेशन भी वैसे ही रहेगा, जैसे कैक्टस वगैरह वहाँ पर मिलता है, सक्यूलेंट प्लांट ज़्यादा है जो वाटर स्टोर कर सकते हैं. ठीक है, तो बहुत ही ड्राई टाइप का क्लाइमेट रहता है वहाँ पे. देन नेक्स्ट टू दैट इज वी टॉक अबाउट द नेक्स्ट कैटेगरी इज ग्रास लैंड, जिनको सवानास भी बोलते हैं. तो दिस इज़ अ टाइप ऑफ बायोम जहाँ पे टॉल ट्रीज होती है लेकिन बहुत कम, बहुत स्कैटर्ड होती है, ज़्यादातर घास ही रहता है. तो यहाँ पे डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल्स रहेंगे जो घास में छिप सकते हैं और जो सर्वाइव कर सकते हैं, जैसे लायन, चीता, जिराफ एक्सेट्रा. तो यहाँ पे अगेन द डे इज लॉन्गर एंड दिस क्लाइमेट इज़ डिफरेंट. अगेन द रेनफॉल इज क्वाइट लो. ओके, हॉट टाइप ऑफ क्लाइमेट ज़्यादा है. सो दिस इज़ वॉट इज़ द सेकेंड कैटेगरी ऑफ टेरेस्ट्रियल बायोम. देन द थर्ड कैटेगरी ट्रॉपिकल फॉरेस्ट एंड फोर्थ कैटेगरी टेम्परेट फॉरेस्ट, दोनों को मिला के एक्चुअली हम लोग उसको रेन फॉरेस्ट भी बोल सकते हैं. तो ये जो ट्रॉपिकल और टेम्परेट फॉरेस्ट्स हैं उनके बारे में अगर बात करें तो टेम्परेट फॉरेस्ट जो होते हैं वहाँ पे लीफ फॉल आउट होता है, ऑटम सीजन दिखता है एंड एनिमल्स, देन मेपल लाइक ट्रीज ज़्यादा रहते हैं. फिर एनिमल्स जैसे डियर, रेक्यून, बीवर, ऐसे सब एनिमल्स ज़्यादा है. तो ये टेम्परेट डेसीडियस फॉरेस्ट जो होते हैं वो जनरली ब्रॉड लीफ वाले फॉरेस्ट, जो ब्रॉड लीफ वाले प्लांट्स हैं वो वहाँ पर ज़्यादा दिखते हैं. देन यहाँ पे दे हैव वॉट वी कैन से वेट कंडीशंस होती हैं, मतलब मॉडरेट प्रेसिपिटेशन है, रेनफॉल इज मॉडरेट. देन नेक्स्ट टू दैट इज वार्म समर्स एंड प्लेंटीफुल रेनफॉल होता है. तो अगेन अ डिफरेंट टाइप ऑफ क्लाइमेट, सो डिफरेंट वेजिटेशन, डिफरेंट एनिमल्स. देन द फोर्थ कैटेगरी दैट इज टॉकिंग अबाउट द ट्रॉपिकल फॉरेस्ट. ओके, टेम्परेट बता दिया. अभी ट्रॉपिकल फॉरेस्ट इज यहाँ पे थिक कैनोपी होता है ट्रीज का एंड एनिमल्स भी अबेंडेंट होते हैं. दे आर वॉट वी से वी कॉल देम, दे हैव रेनफॉल इज ऑल्सो क्वाइट वॉट वी से वेरी हाई, बट देन ऑल्सो दे आर हॉट, मतलब वार्म और वार्म टेम्परेचर होता है वहाँ पे. देन नेक्स्ट टू दैट इज यहाँ पे ट्रॉपिकल में इट हैज़ द, इट इज़ सेट टू बी द रिचेस्ट इको सिस्टम क्योंकि सॉइल का नरिशमेंट टच वॉट इज वराइटी ऑफ प्लांट्स है, वराइटी ऑफ एनिमल्स है, सो इट इज़ अ वेरी रिच टाइप ऑफ इको सिस्टम. देन नेक्स्ट टू दैट इज टॉकिंग अबाउट द कॉनिफरस फॉरेस्ट, उसको हम लोग टाइगा फॉरेस्ट भी बोल सकते हैं. ठीक है, देन टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट थिंग इज कि आर्टिक और अल्पाइन टुंड्राज. ओके, तो आर्टिक टुंड्रा रीजन कोल्ड रीजन है, वी ऑल नो.
कि वहाँ पे काफ़ी देर तक स्नो कवर्ड रीजन रहता है, फ्रोजन सब सॉइल फ्रोजन एरिया है, ट्रीज बहुत ही कम है, लाइकन्स ज़्यादातर रहेंगे एंड व्हाट वी कैन से ओवर हियर इज फ्रीजिंग टेम्परेचर है, बहुत ही कम रेनफॉल होता है. सो दिस इज़ व्हाट इज़ द टुंड्रा या आर्टिक रीजन्स एंड अल्पाइन ऑल्सो इज स्नो कवर्ड रीजन्स ओनली. ठीक है.